पीछा पैर चा किता करो जट नार ते चरावीए ना अज इन्होंने विजिट करावीए नार दा सारा के पानी पुआ लिया भी इन्ना ही साए मच्छी को माल को नहर पानी पुआने के लिए ले जा रहे हैं। तो आए इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो आए आपको नहर को पानी पुआने का विज़िट करवाएं, तो हमारे साथ चलें। तेरे अपने नसीब में आओ किदो चाय लिया एक बदरा आओ आया हाँ बदरिया टोरा है तेन खैर छी मज्जियां कोल काल दिया भुखियां मैं पैना कल बच्चे विच लड़दे रहे ओ पैसे सड़दे ने बाल विच ते साढ़े आदि कल कनक दी तबाही नंदे माल अल्लाह दित्ते के ला गड़ापा 4-5 बाज के मियां मिल गई चल पुत्र चल तो फिर क्या नहीं जाए फिर ममदा उसे पका लेंगे हाँ हाँ आपको मुकम्मल विजिट करवाते हैं आज नहर का और माल नहर पर जा रहा है पानी पीने के लिए। तो आपको भी साथ साथ वीडियो में देखें और इसे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। Oh, we buy wait. ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾ ਸਾਡਾ ਸ਼ਰਾਮਨ ਗਿਆ
अगू वेख है ओए अगू मज्जी वेखो आए आपको मिलाते हैं। एक नहर पर कमला बैठा है, जो इसके बारे में बताएगा उसे 10 रुपये नगद दिया जाएगा। तो देखिए इसकी तस्वीर। ये नहर है, इसका विजिट आप मुकम्मल करें। बात आकाश मातल लिया मैं क्या तनख्वाह पकड़ा मैंने गां एक दे पानी पीना होंदा एक दिन छे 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 इन्ना गाण दी वजह तू माल उता लियांदा है और नहर ते इन्ना मिट्टी सज्जी सटाई जिंदी वजह तू गाण बनया वेख करी ठल्ली राखी नानू की नहीं लिया इन्हें अच्छा प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो शुक्रिया।